So hi everyone and welcome back once again to the channel. My name is Manish Mishra and I'm your mentor for RBI SEBI and NABARD examination. So guys, 2 weeks back I have given a timetable, a comprehensive 8 months timetable for the upcoming RBI Grade B 2024 exam. ठीक है, 2024 का जो exam है उसके लिए मैंने comprehensive timetable आप लोगों को दिया था. After looking at that timetable, various students, I believe hundreds of messages the team has received that so I am an average student, so do you think that I'll be able to follow this timetable or do you think that I'll be able to clear this examination? क्या RBI average students के लिए बना भी है या नहीं बना है? So all of these questions are being asked continuously from all of you. Now average student से यहाँ पे क्या मतलब है उसके बारे में भी हम बात करेंगे. देखो वैसे तो बहुत honestly everyone of you know हम सभी अपने आप को एवरेज स्टूडेंट ही कंसीडर करते हैं. कोई अमीर आदमी है थोड़ी ना कहेगा कि मैं अमीर हूं. एंड एवरीवन कॉल हिमसेल्फ और हरसेल्फ एज अ गरीब. सिमिलरली एवरीवन कॉल एवरी स्टूडेंट कॉल हिमसेल्फ और हरसेल्फ एज एन एवरेज स्टूडेंट. ठीक है, बट हाउएवर देयर आर सर्टेन डिफरेंसेस बिटवीन एन एवरेज स्टूडेंट एंड एन एक्स्ट्राऑर्डिनरी स्टूडेंट. सो वी विल ट्राई एंड अंडरस्टैंड थ्रू दिस वीडियो दैट हु इज एन एवरेज स्टूडेंट एंड कैन what are the things that an average student can follow to clear this examination, and I am going to give 5 basic tips through which you can easily crack this examination or any examination in this world. We have seen a lot of examples in the history. We have seen a lot of example in the history where average, where people who were average in their studies have done remarkable jobs in their field. The prime example is Dr. APJ Abdul Kalam. Average the, koi bahut tez nahi the padhne mein, but wo aap jante ho kahan tak pahunche. Right, Sachin Tendulkar, he was also not very good at his studies, but theek hai, academics mein aage nahi gaye, but kahan tak pahuncha aapko bhi pata hai. Einstein, Newton, in sab ke bare mein humne suna hai that all of them were not the extraordinary, but what made them extraordinary is something different which is there in them. Theek hai ji, so which was there in them, right? So aise hi sab hum sab ke andar kuch na kuch aisa hota hai jisse hum average se extraordinary ban sakte hain. All right, so let's start with today's session. So first of all, ye sawal aapke dimag mein chal raha hoga like this, gentlemen, that can I clear the RBI exam? Kya mujhse ho bhi payega? Should I move ahead with the preparation for RBI examination or not? So let me tell you the answer today. Theek hai, aapko dhyan se sunoge to aapko aapka answer mil jayega, because I also went through this phase of being an aspirant and now I'm teaching, right? So I know both the phases. मुझे पता है कि आप लोगों के दिमाग में क्या चल रहा होगा और उसका क्या सोल्यूशन है, राइट? सो फर्स्ट ऑफ ऑल लेट अस डिस्कस हु इज एन एवरेज स्टूडेंट. सबसे पहले हम बात करते हैं कि एवरेज स्टूडेंट से मतलब क्या है यहाँ पे, राइट? देखो कुछ डेफिनेशन मेरी खुद की एवरेज स्टूडेंट की, कुछ डेफिनेशन जनरल है. लाइक फॉर एग्जाम्पल, एन एवरेज स्टूडेंट इज दैट हु इज अ बेसिक ग्रेजुएट नॉट फ्रॉम अ गुड कॉलेज. एंड हेयर फ्रॉम गुड कॉलेज आई मीन फ्रॉम IIT, फ्रॉम IIM, राइट, फ्रॉम एनी अदर प्रेस्टिजियस इंस्टीट्यूशन से वो नहीं है. तो ऐसे लोगों को लगता है कि वो एवरेज स्टूडेंट है, बट ऑल्दो दिस इज नॉट ट्रू. ठीक है, अकॉर्डिंग टू मी दिस इज नॉट ट्रू. ठीक है, देन एन एवरेज स्टूडेंट इज दैट हु हैज नेवर क्लियर्ड एनी एग्जाम बिफोर. तो भाई सबसे पहली बार कभी ना कभी तो लाइफ में फर्स्ट टाइम आएगा कि नहीं आएगा. अगर आपने पहली कभी कोई एग्जाम क्लियर नहीं किया है, देन अकॉर्डिंग टू मी यू आर नॉट एन एवरेज स्टूडेंट. बट ठीक है, अकॉर्डिंग टू जनरल डेफिनेशन दैट पर्सन कंसिडर्स इज कंसिडर्ड एज एन एवरेज स्टूडेंट. ठीक है, He is not a working aspirant. अब उसके दिमाग में ये चलता रहता है कि यार कि बाकी लोग जो उसके fellow aspirants हैं, ठीक है, they are preparing but they have certain job in their hands. So I am not working and I am preparing. तो उसके दिमाग में यही चलता रहता है कि यार ऐसे कैसे काम चलेगा. So even if he or she is an extraordinary student, he will make himself or herself as an average student by thinking all these. ठीक है, then societal और सेल्फ मेड प्रेशर. सोसाइटल प्रेशर, अब देखो सोसाइटल प्रेशर तो हम सबके ऊपर है. माँ बाप की उम्मीदें, गर्लफ्रेंड की उम्मीदें, बॉयफ्रेंड की उम्मीदें, राइट, कि जल्दी से आरबीआई का एग्जाम निकलेगा तो शादी करेंगे. माँ बाप को यह लगता है कि जल्दी से आरबीआई निकलेगा तो हम समाज में हमारी इज्जत बढ़ेगी. एंड सेल्फ मेड प्रेशर इज ऑल्सो देयर. ये सेल्फ मेड प्रेशर का मतलब क्या है यहाँ पे? बेहतर करने के चक्कर में. ठीक है, लेट्स कंसिडर एन एग्जाम्पल. लेट्स से कि मैं एक एस्पिरेंट हूं और मैं एसबीआई में जॉब करता हूं. ठीक है, कंसीडर मी एज एन एस्पिरेंट एंड आई एम वर्किंग एट एसबीआई एज एन ऑफिसर.
right? So in order to do good with my life, I will, you know, I am planning to give RBI grade B examination. So ये मैं क्या कर रहा हूँ, मैं अपने ऊपर है ना धीरे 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 करके, ठीक है, इट इज गुड टू डू, यू नो, ये बहुत अच्छी चीज है कि आप एक स्टेप आगे बढ़ना चाहते हो लाइफ में, बट प्लीज डू नॉट क्रिएट सेल्फ मेड प्रेशर ऑन यू, ठीक है, उसको प्रेशर की तरह मत लो, ठीक है, होता है होता है, नहीं होता नहीं होता, नो वरीज। तो ऐसा होने से मैं बताऊं क्या होता है, अगेन दैट एक्स्ट्रॉर्डिनरी कैंडिडेट मेड हिमसेल्फ और हरसेल्फ एज एन एवरेज स्टूडेंट, क्योंकि उसका दिमाग सोसाइटी के प्रेशर पे है, जब दो घंटे में वो पेपर लिख रहा है तो वो ये सोच रहा है कि माँ बाप क्या सोचेंगे, घर जाऊंगा तो क्या जवाब दूंगा, अपने आप की शक्ल कैसे देखूंगा। तो भाई साहब अगर दो घंटे में ये सब सोचोगे उस एग्जाम के टाइम में तो एग्जाम नहीं क्लियर होगा, मार्क माय वर्ड्स। ऑलराइट, देन डे ड्रीमिंग कर रहा है भाई, डे एंड नाइट वो बैठ के ये सोच रहा है कि आरबीआई की कुर्सी का कलर कैसा होगा, राइट, दैट पर्सन इज थिंकिंग व्हाट विल बी द कलर ऑफ आरबीआई शेयर, व्हाट विल बी द कलर ऑफ आरबीआई वॉल्स, राइट, हाउ मच सैलरी विल आई गेट, हाउ व्हाट यू नो, कितना बड़ा मेरा घर होगा, 3 BHK 4 BHK, घर के सामने गार्डन होगा या नहीं होगा, मैं जाऊंगा तो लोग मेरी समाज में कितनी इज्जत बढ़ जाएगी। डे ड्रीमिंग बंद करो भाई, बंद करो डे ड्रीमिंग, यू आर एन एवरेज स्टूडेंट इफ यू आर डे ड्रीमिंग डे एंड नाइट अबाउट आरबीआई। अब उससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि तुम कितने भी शार्प हो, कि तुम्हारी मेमोरी कितनी भी तेज है, ठीक है, डजंट मैटर एट ऑल। देन नॉट एबल टू रिटेन द फैक्ट्स, यस दिस इज द जेन्युइन प्रॉब्लम, देर आर सर्टेन पीपल जो कि फैक्ट्स को रिटेन नहीं कर पाते, हु आर एवरेज मेमोरी, देयर मेमोरी इज नॉट टू शार्प, उनकी मेमोरी बहुत ज्यादा शार्प नहीं है, बार बार उनको चीजें भूलने की आदत है, ठीक है, दिस इज ऑल्सो क्वालिटी ऑफ एन एवरेज स्टूडेंट, दे आर थिंकिंग मोर एंड वर्किंग लेस। नाउ अगेन यहाँ पे भी प्रॉब्लम है, सोचते ज्यादा है करते कम है, सोचेंगे कि आज तो भाई साहब करंट अफेयर्स उड़ा दूंगा, टुडे आई विल कंप्लीट द होल सिलेबस ऑफ ESI, देन व्हाट हैपेंस एट द एंड ऑफ द डे, नथिंग, जीरो, बिकॉज दैट पर्सन इज फोकसिंग ऑन थिंकिंग मोर एंड वर्किंग लेस, राइट, ही इज अफ्रेड ऑफ टेकिंग द फर्स्ट स्टेप, ही और शी, व्हाटएवर ही शी और दे, ठीक है, जो भी है, afraid of taking the first step, right? ठीक है, ये बात मैंने बता दी। Unorganized. If you are an unorganized candidate, if you are an unorganized student, again I will call you as an average student. मैं आपको फिर से average student ही बोलूँगा, because if you are an unorganized student, it will be very difficult for you to clear this very organized examination, which needs very organized preparation. Okay? So these are some of the traits. Now, how you can clear this examination if you fall in any of the categories which I have mentioned here, agar aap unme se kisi mein bhi aate ho to aapko kya kya cheeze karni chahiye, only the 5 things, 5 mein se koi bhi aapke upar jo bhi applicable hai wo aap karo, and definitely the results will be there. So first of all, tip number 1 is avoid overthinking and start acting. So what you are doing is you are overthinking, theek hai, ab kya kya overthinking ho sakti hai main bata deta hu. Number 1, सोसाइटी प्रेशर, लोग क्या कहेंगे, ठीक है, एंड श्रीमान संदीप महेश्वरी कहते हैं कि क्या कहेंगे लोग, यह है सबसे बड़ा रोग, उनकी बहुत सारी बातें बहुत बेकार है बट ये वाली बहुत सही है, राइट, क्या कहेंगे लोग, यह है सबसे बड़ा रोग, ठीक है, नंबर 1। नंबर 2, आपके दिमाग में ये चल रहा होगा कि यार मैं तो SBI में ही बैठा हूँ इतने समय से, लोग मेरे साथ के फेलो ऑफिसर्स कहाँ से कहाँ पहुँच गए, डोंट थिंक दैट, राइट। तीसरी चीज आपके दिमाग में चल रही होगी कि यार मेरे बगल वाला जो मेरा जो दोस्त था उसका तो लाखों का पैकेज है, एंड आई एम स्टिल प्रिपेयरिंग फॉर द एग्जामिनेशन, डोंट थिंक लाइक दिस, जिस दिन आपका RBI निकला उस दिन आपके सारे दोस्त आपके पीछे लग जाएंगे, ठीक है। इसके अलावा इधर उधर दोस्तों का प्रेशर, तो इतनी ज्यादा बातें दिमाग में लेके अगर पढ़ाई करोगे तो यू वोंट बी एबल टू क्लियर दिस एग्जामिनेशन। इफ यू ओवर थिंक लाइक दिस देन रिजल्ट माइट नॉट बी देयर। ऑलराइट, सो प्लीज अवॉइड ओवर थिंकिंग and start acting. ये सारे सवाल आपके दिमाग में चलते होंगे, will I clear the exam, what if I don't clear the exam, लोग क्या कहेंगे, अरे भाई कहने दो ना, जब तुमने सोचा है, if you are brave enough to, you know, decide that I will give this examination, then why are you caring about the other people, right? उनको जाने दो, हार्ड में जाने दो सबको, ठीक है। So just avoid overthinking and start acting. पहला कदम लेना सीख लोगे एक बार, see the very difficult step while we start anything is the first step, and once you have taken the first step, I'm pretty sure that you will reach the destination. All right, tip number 2 is follow a timetable.
विच मीन्स यू नीड कंसिस्टेंसी। देखो दो तरीके के लोग होते हैं इस दुनिया में, एक जिनका दिमाग बहुत तेज होता है, दे आर गॉड गिफ्टेड, दे आर एक्स्ट्राऑर्डिनरी स्टूडेंट्स, एंड दूसरे होते हैं मेरी तरह जिनका दिमाग बहुत तेज नहीं होता। तो दूसरे वाले लोग क्या करते हैं, जो मेरी तरह लोग होते हैं, वॉट दीज काइंड ऑफ पीपल डू टू बिकम एक्सेल, ठीक है। अब आपने मेरी गवर्नमेंट स्कीम्स की वीडियो देखी होगी, राइट, तो उसमें मैं बहुत सारे कमेंट्स देखता रहता हूँ कि सर हाउ डू यू रिमेंबर सो मच फैक्ट्स, बाय कंटिन्यूसली रिवाइजिंग इट, बाय कंटिन्यूसली रिवाइजिंग इट, बाय डूइंग हार्ड वर्क, ठीक है जी। तो आप भी अगर एक एवरेज स्टूडेंट हो, इफ यू आर ऑल्सो एन एवरेज स्टूडेंट एंड यू वॉन्ट टू बी एन एक्सीलेंट स्टूडेंट, यू वॉन्ट टू बी एन एक्स्ट्राऑर्डिनरी स्टूडेंट, देन द वेरी इंपॉर्टेंट थिंग दैट यू नीड इज कंसिस्टेंसी। एंड इवन इफ यू आर नॉट एन एवरेज स्टूडेंट, इवन इफ यू आर एन एक्स्ट्राऑर्डिनरी स्टूडेंट, विदाउट कंसिस्टेंसी यू वॉन्ट बी एबल टू अचीव एनी टारगेट ऑफ योर लाइफ। ये तो एक छोटा सा एग्जाम है, अगर कंसिस्टेंसी नहीं है आपके अंदर तो आप कोई भी एग्जाम नहीं निकाल पाओगे। ऐसा लोग कहते हैं दैट यूपीएससी, एंड लोग क्या कहते हैं, एक्चुअली इट इज यूपीएससी इज द मोस्ट डिफिकल्ट एग्जाम, बट आई हैव सीन वेरियस पीपल हु हैव यू नो हु वर कंसिस्टेंट थ्रू आउट अ ईयर एंड दे हैव क्लियर्ड इट। और ऐसा तो कुछ है नहीं कि उन्होंने बहुत एक्स्ट्राऑर्डिनरी कुछ पढ़ लिया होगा, सभी वही किताबें पढ़ते हैं, राइट, एवरीवन इज डू स्टार्टिंग दोज बुक्स, दोज न्यूज़पेपर्स, दोज नोट्स ओनली व्हिच आर अवेलेबल इन द मार्केट, बट व्हाई ओनली अ फ्यू पीपल आर क्लियरिंग द एग्जामिनेशन। ठीक है, आई एग्री कि और भी कई अदर फैक्टर्स हैं, बट द मोस्ट कॉमन फैक्टर्स विच इज देयर इन ऑल द पीपल हु आर क्लियरिंग द एग्जामिनेशन इज कंसिस्टेंसी। ठीक है, अब कंसिस्टेंसी, अब देखो बहाने होते हैं बहुत सारे, ठीक है, आप अगर कोई एग्जाम क्लियर नहीं कर पाओगे या जो भी होगा तो एक बहानों की लिस्ट आ सकती है, लेकिन आपको सिर्फ एक ही चीज चाहिए जिससे कि आप क्लियर कर लो एग्जामिनेशन। ठीक है, एक बहाना चाहिए जो कि आप एग्जाम क्लियर करने के लिए लगा सकते हो। ऑलराइट, सो प्लीज बी कंसिस्टेंट इन योर स्टडीज। अगर आप कंसिस्टेंट नहीं रहोगे तो यू विल नॉट बी एबल टू क्लियर दिस एग्जामिनेशन, मार्क माई वर्ड्स, राइट। वॉट इज द टिप नंबर 3 देन, एक्टिव रिविजन। मैंने अभी आपको जस्ट बताया दैट इफ यू आर एन एवरेज स्टूडेंट, इफ यू आर नॉट एबल टू रिटेन द फैक्ट्स, इफ यू आर नॉट एबल टू रिमेंबर द थिंग्स, देन व्हाट ऑल यू नीड इज द एक्टिव रिविजन। व्हाट डू यू मीन बाय, व्हाट डू आई मीन बाय एक्टिव रिविजन, इट्स रीड रिवाइज एंड देन रिपीट, RRR, सबने सुना होगा, रीड रिवाइज एंड रिपीट। ठीक है जी, यही तीन चीजें हैं जिसकी मदद से आप अपने आप को एक्स्ट्राऑर्डिनरी बना सकते हैं। मार्क माई वर्ड्स, मैंने भी किया है यार, मैं भी कोई एक्स्ट्राऑर्डिनरी स्टूडेंट नहीं था। I have cleared various government's examination through only one approach, that is being consistent and doing revision again and again. Overthinking ki chalo aadat nahi thi mere andar ye kami thi that I was an average student. In fact, I am an average student. But jab bhi mere paas samne koi exam ya kuch bhi aata hai, to I keep on revising the stuff and I make myself, you know, comparable to the extraordinary student, jo ki ek baar padh ke cheezon ko yaad kar raha hai. Theek hai, agar usko ek baar padh ke cheez yaad ho rahi hai, to I will study it, I will read it 10 times, ताकि मैं उसके बराबर आ सकूं। Alright, and mark my words, ऐसा होता है। I am telling it to you from my experience, ठीक है? Then tip number 4, stop procrastination please. RBI की पढ़ाई is not that स्त्री जिसको आप वो बोल दोगे कि कल आना, ठीक है? उसको जितना जल्दी अपने पास बुलाओगे, जितना जल्दी उसको adopt करोगे, जितना जल्दी उसको अपनी habit बनाओगे, उतना ही अच्छा result वो आपको देगा, राइट। जितनी जल्दी आप अपनी आरबीआई की स्टडीज को अपनी हैबिट बना लोगे, अपनी आदत बना लोगे, राइट, द यू नो द अर्लियर यू मेक द आरबीआई स्टडीज योर हैबिट, द हायर द चांसेस ऑफ क्लियरिंग द एग्जामिनेशन। ठीक है भाई, तो प्लीज स्टॉप प्रोकास्टिनेशन, बिकॉज व्हाई आई एम सेइंग दिस, बिकॉज बाय डूइंग दिस, इवन इफ यू आर एन एक्स्ट्राऑर्डिनरी स्टूडेंट, यू आर मेकिंग योरसेल्फ एन एवरेज स्टूडेंट। और यहाँ पे ये मत सोचना कि मैं यहाँ पे सिर्फ एवरेज स्टूडेंट्स की बात कर रहा हूँ, तो मैं सिर्फ इस टर्म्स में बात कर रहा हूँ कि वो पढ़ने में ठीक नहीं है। नहीं, कुछ ऐसे भी कलाकार होते हैं जो अच्छे होते हैं पर अपने आप को ड्यू टू सर्टेन फैक्टर्स एवरेज से भी नीचे ले आते हैं, एंड दिस इज वन ऑफ द बिगेस्ट फैक्टर, प्रोकास्टिनेशन। प्लीज स्टॉप इट, डोंट डू दैट, राइट। देखो अगेन वही बात है, मे बी आपको इन बातों का कोई असर ना पड़े, हो सकता है कि आप में से कुछ लोग होंगे जिनको कोई असर नहीं पड़े, लेकिन अगर एक को भी असर पड़ेगा और उसका भी एग्जाम निकल गया तो दैट वुड बी मोर देन इनफ फॉर मी। ठीक है, मैं सोचूंगा कि ठीक है मेरा वीडियो बनाना जो था वो सक्सेस हुआ, एंड आई बिलीव ये बात है आपको बार बार कोई नहीं बताएगा, बट मैं अपनी हर वीडियो में बोलता रहता हूं, तो प्लीज इन बातों को ध्यान से सुना करो। एंड लास्ट बट नॉट द लीस्ट, अब लास्ट वाली बात मैं थोड़ी सी कड़वी बोलनी चाह रहा हूं, लिसन टू योर इंस्टिंक्ट्स।
विच मीन्स, ये थोड़ी सी कड़वी बात है, हो सकता है आप में से कुछ लोगों को बुरी लग जाए. लिसन टू योर इंस्टिंक्ट्स, मतलब आस्क योर सेल्फ आफ्टर गिविंग टू मंथ और थ्री मंथ, आस्क योर सेल्फ दैट ओके एम आई इन अ पोजिशन टू क्लियर दिस एग्जामिनेशन. टॉक टू मी, टॉक टू द काउंसलिंग टीम, टॉक टू अनुज सर. एम आई इन अ पोजिशन टू क्लियर द एग्जामिनेशन, विल आई बी एबल टू क्लियर दिस एग्जामिनेशन, क्या मेरे से हो भी पाएगा? बिकॉज ऑफकोर्स अगर मैं आज कहता हूं कि मेरे को क्रिकेटर बनना है तो दैट इज नॉट पॉसिबल, दैट इज नॉट पॉसिबल. देर आर वेरियस थिंग्स, ये बहुत नेगेटिव बात है बट दिस इज अ हार्श ट्रूथ ऑफ लाइफ. देर आर कुछ कुछ ऐसी चीजें हैं जो हम नहीं कर सकते. तो लिसन टू योर सेल्फ आफ्टर गिविंग अ स्टार्ट टू मंथ्स थ्री मंथ्स, अपने आप को सुनो कि या दो महीने अच्छे से सब कुछ करने के बाद भी बात नहीं बन पा रही है तो छोड़ दो. इन दैट केस छोड़ दो, उसके अलावा कहीं और दिमाग लगाओ. राइट, देखो ऐसा जरूरी नहीं है कि हम सब जो है एकेडमिक्स में ही आगे बढ़ जाए. आप अगर जिस चीज में अच्छे हो यू कैन गो विद दैट, राइट, यू कैन गो विद दैट. क्योंकि देखो एक चीज मैंने ऑब्जर्व करी है कि बहुत सारे लोग तो पेपर इसलिए दे रहे हैं क्योंकि उसका दोस्त दे रहा है या उसके पापा ने बोल दिया या उसके पड़ोसी ने बोल दिया. तो प्लीज डोंट डू दैट, कोई फायदा नहीं है, छोड़ दो, बंद कर दो. अगर नहीं हो सकता तो बंद करो, मत करो. अननेसेसरी प्लीज डू नॉट वेस्ट योर टाइम, टाइम बहुत लिमिटेड होता है, जाया गया हुआ वक्त वापस नहीं आएगा. एक साल के बाद रिपेंट करने से अच्छा दो महीने दे के देख लो, बट इसका मतलब ये नहीं है कि दो महीने चिल करा फिर उसके बाद डिसाइड कर लिया कि नहीं मेरे से नहीं हो पा रहा. दो महीने बिल्कुल कंसिस्टेंटली टाइम टेबल फॉलो करते हुए सब कुछ करते हुए, जो जो मैंने बताया है चीज सब कुछ करके हुए देखो, तो अगर तब भी नहीं हो पा रहा तो छोड़ दो, उसके अलावा कुछ और करो. ऑलराइट, दिस इज अ वेरी हार्श ट्रूथ गाइस एंड यस इट इज ट्रूथ. ठीक है, सो दीज आर द फाइव टिप्स गाइस व्हिच आई वांटेड टू गिव यू, व्हिच आई वांटेड टू गिव एवरी स्टूडेंट, नॉट ओनली द एवरेज स्टूडेंट. नाउ आई बिलीव यू मस्ट हैव रियलाइज दैट दिस वीडियो वॉज नॉट ओनली फॉर द एवरेज स्टूडेंट बट वॉज फॉर एवरीवन. ठीक है, एंड यस इफ यू आर एन एवरेज स्टूडेंट यू कैन क्लियर दिस एग्जामिनेशन एंड वेरियस स्टूडेंट्स previously have done this. I have taken, in fact the entire team has had taken interviews of various students who were I will say below average, not even average, below average the wo, but fir bhi unka exam nikal gaya. Kaise? Consistency. Kaise? Active revision. Kaise? Without overthinking. Kaise? Without expecting much. Kaise? Without procrastination. All right. Kaise? Self belief. If you are an average student or if you are a student and if you are thinking that whether I'll be able to clear this examination or not, please, please stop thinking and start acting. And if you want to enroll in the course, the live classes will be starting. The classes are starting from 16th of August, right? The live classes. Okay? And if you want to ask anything with respect to the course, you can call on this number 9999466225. Right, so that's it for this session and aage milte rahenge aur bhi baatein karte rahenge. Till then keep studying and keep studying hard. Goodbye, take care and God bless.